देखो। ऐसी मारा सवेरे बोल दे। ऐसे जा आ जाऊंगा ना। चल गेट को मत तोड़ना भाई कोई। कहाँ गया जाके? और नहीं डाला रे मोहित पकड़े हो गया और क्या है? यहाँ ना आके मर गया नहीं। Watch out! गाड़ी को अंदर घुसाना ना भाई रुकेगा। बहुत डैमेज है ऊपर वाला। बच गया भाई। नेट नहीं है मेरे पास, देखो। क्या कर रहा है भाई भाई? हाँ मैं समझ गया समझ गया समझ गया समझ गया bro। सब छत में है, सब छत में है। यार ये नीचे कूदा है। बहुत डैमेज है। ज्यादा दूर मत जाना bro। मोहित तू उधर को देख मैं इसको देख रहा हूँ। Watch out! अरे मत आना मत आना। बच गया बच गया। अरे वो आ गया था यार, वो बालकनी में था। हाँ। मोहित छोड़ देना ना, तेरे को नहीं बनेगा तो पुसू तब तक है, तब तक बचा हूँ मैं। एक नंबर तो एक बार एक राज बंदा बाहर है ब्रो। एक नंबर यार, ऑसम। क्या मारा है यार मोहित। हिट गया ना तुरंत बेटी से। एक और आ रहा है, एक और आ रहा है, मेरे को दिख रहा अबे है। मैं कोई वाइप दे। ऊपर चल अबे लौड़े के बाहर लगा देते हो भाई तुम लोग। और मैं दूसरा का नाम निकाल लिया था बता। क्या चूतियापा कर रहे हो अपन। ये गांड फट गई थी तुम दोनों के चक्कर में पता है। और दो लोग कहाँ से घुस गए बोल रहा हूँ। सड़ी आगे गो। देखो एक प्लेयर तुम्हारे लिए और। मेरे को थोड़ा सा 5 का एमो दे दो, फुल हो जाएगा। अबे नीचे बंदा आ गया। मारो एक बंदा। कहाँ है बे? एक ना कहाँ है यहीं पुजू? आगे पे। Marked a location. स्मोक कर स्मोक कर स्मोक कर। आगे भाई। बस बस। देख मोहित कवर दे। नहीं पता भाई अब मेरे को।
मार दिया है। रहा हुआ अच्छा खासा वैसे ठीक पहना हूँ कि मार दिया है भाई। इसकी बहन का छोड़ू। अबे आगे धुआं चाहिए बड़ा दोनों निकल open in the chat bro, open in the chat bro। अरे यार तेरा भाई हाँ ये दे मेरे घर पहुंच सा कौन नहीं करता। अरे ओपी कहाँ किया। Watch out! देखो कंफर्म करते बन गए तो करो। हाँ तो एक स्क्वाड है मतलब देखना कैंप किया होगा। मता नहीं, एक ही बालकनी में 3 लोग हैं, एक ही बालकनी में 4 लोग हैं, एक ही बालकनी वहीं पर जहाँ मैं मरा हूँ, एक ही बालकनी में 4 लोग हैं भाई। यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, उस तरफ वाला, उस तरफ वाला, उस तरफ वाला बालकनी। हाँ उस तरफ वाला बालकनी में 4 लोग हैं। कहाँ पर है? अभी इधर नहीं बे, 4 नंबर भोको है। हाँ वो हाँ उस साइड वाला बालकनी। कर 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 बाप रे सब सोए हुए। नहीं नहीं अच्छा है, ऐसे में जानकारी मिलता है। अरे बाप रे चारों खड़े हुए ना, तो मैं किसके ऊपर फायर करूं सोच रहा था। अब M249 उठा लिए होंगे। पुसू कभी लेफ्ट मत घुसना पुसू, है ना। हम मर रहे होंगे लोग, आएंगे वैसे ही मारना गोली। अब निकल। हाँ Watch out! ओहो Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! मोहित का खुशी का ठिकाना नहीं है। उन लोग ऊपर में ही होंगे। अबे ये ऊपर में कसम से 4 बंदे थे भाई, कसम से भाई, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, कसम से। राइट में 2, लेफ्ट में 2 भाई। अब इन लोग कैसे मरे वो नहीं जानता, लेकिन 4 बंदे थे। कवर खाली कवर दो हम लोगों को। शॉर्ट गन मार दिया भाई। अबे नहीं है उन लोग के पास गन वन। ओपी मोहित अंदर जा। कहाँ हो आप कहाँ हो? अबे बाप रे। यार अबे तुम लोग क्या लड़े भाई, पूरा टाइटन्स टाइप का मुट्ठू ऊपर से मारा, क्या सीन दिख रहा था ब्रो। वहाँ का सब पूरे टाइटन्स टाइप का एवेंजर्स टाइप का लग रहे थे तुम लोग। मैं पूरी स्पॉट आया हूँ, मजा आ गया भाई। अबे पूरे भाई आप लोग के साथ खेलने का यही तो मजा है। आप लोग के साथ खेलने का यही मजा है, यही मजा है आप लोग खेलने का। उतरा भाई मुट्ठू तो पूरा एवेंजर टाइप का उतरा, थॉर टाइप का, माँ पूरा बाप रे इस टाइप का होता। एक आदमी पड़ गया तो बचाने। अबे हाई किट दो ना। ए लो अबे वो बस बैंडेज है लेकिन एक ही था। बाप रे भाई नहीं है था भाई। बंदा निकला ना मार ऊपर से देखा सीधा जा। अरे भाई अब तो मार दिया भाई, नहीं मारना। अरे हेलमेट में एलजी नहीं मालूम मेरे को। अबे मामा
अबे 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 कॉमेडी क्या हुआ पता है, ऊपर से कूदा था तो नीचे वाले बंदे को कोई नॉक कर दिया था और मैं ना दरवाजे में फंसा, तो बंदे के साथ फंसा हुआ था मैं दरवाजे में, मामा, वहां से मामा। आ रहा था मैं वहां जा रहा था। उसको भी Marked a location. Marked a location. साइड कोई सा रीच होगा उसमें देख। बस नहीं अबे कौन जोन नहीं है। कौन सा हाथ होगा? आगे वाला ले, आगे वाला घर ले, आगे वाला, बस ये Marked a वाला। location. ये स्क्वाड हाउस। ये जोन बनने वाला है। चल अंदर निकाल जोन यहाँ से हो निकाल। अबे भाई 20 जन बचे हैं यार, माँ कसम कितनी हाथ लॉबी है। और अपने पास तो हेल्थ नहीं है, गाड़ी कुछ है भी नहीं। हो दे। वो उतर के ना मार दे भाई उन लोग। मार देंगे आराम से। नहीं जा रहे हैं उन लोग, जा रहे हैं भाई। मत रोकना रुकना नहीं। ना यहाँ पे। ये लेफ्ट ए वाला, बान लेफ्ट हाउस में गए, वाला बान हाउस में गए। ये बान हाउस में, इसमें बान लो, हाउस इसमें में। लो। नहीं ये बेस्ट है। हर रुक जगह रुक रुक बंद है, हर मोहित, जगह बंद है। मैं बोल रहा हूँ मत हो गया यहाँ पे, मैं बोला वहाँ पे लेना था। इनके पास भी हेल्प मोहित दे ना बैंडे। नहीं मैं रखा हूँ। नेड़ा भाई, मौली वोली सब है भाई, माँ कसम भाई, इससे हार्ड जो नहीं मैं तो दिखाऊंगा अपनी मैं। जगह में बैठ गया हूँ भाई। तुम लोग देखो। मत निकलो। मौली कर रहे। ओ जला। नॉक मत ना, Sad boy. उन लोगों को पता चल जाएगा। नेड है और मैं मौली कर दी हूँ। नेड है ना, सीढ़ी में मत जाना कोई भी। अबे एक जन इसके ऊपर भी Watch चढ़ out. जाओ, नेट नहीं फटेगा भी तो असर नहीं होगा। Watch अबे out. तो बाहर दूर से मार देगा ना, दूर से। अरे यार आ गई गाड़ी। भाई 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 कितने, भाई कितनी है। ऑल डेड है एकदम, अकेला था वो जो गाड़ी से आया, वो अकेला था। मत जाना, नीचे मत जाओ, नीचे मत जाना, नीचे मत जाना। मैं मेरा जगह बुक है गे। यहाँ पे एक जन Marked a इसके जस्ट location. नीचे, देखो जहाँ पे मैं मार्क किया हूँ, इसके जस्ट नीचे है ना। और एक जन यहाँ पे Marked a है। location. गाड़ी के पास। अरे भाई मैं उसको दिया तो वो कैसे दे सकता है, तो वो बताओ आप। दे दिया। रिवाइव कर रिवाइव। वही मारा। अरे सुनो ना, Watch out. सुनो, हाँ वही पेड़ मत रहो वहाँ पे। अभी पड़ेगा देखो। अरे सुनो ना, सुनो मेरी बात सुनो। मजाक कर रहा हूँ। अबे नहीं कर रहा। वो कैसे मार सकता है यार, मैं उसको मारा हूँ तो। अबे चल जा उड़ेगा, इसका मत बना भी। जोन सपोर्ट कर रहा है। दोस्त लग रहा अबे है। हेल्प किट देना भाई, हेल्प किट देना। सब कुछ सीख रहा हूँ। और देख, इसका अगर ड्रॉप लूट लेगा तो तेरे को एक मेड किट मिल जाएगा, लेकिन तू वहां तक पहुंच ही नहीं पाएगा। मोइन कुछ है। नहीं है भैया, देखो मेरी लाइफ देखो, हाँ मेरे में तो भाई मत जाओ, मत जाओ, मत जाओ, मत जाओ।
अपन लोग यहीं रहेंगे, अपन लोग यहीं रहेंगे। यहाँ पे रूम पे ये मार रहा था भाई। बढ़िया। ये आ रहा था इधर। इन लोग अलग है, डाकू गैंग है अभी। तगड़ा है, गेम चल रहा है अभी भी। अलग अलग स्क्वाड है, एक मारा गब्बर को, डाकू भाई मार दिया। ऐसा था, डाकू गैंग में जिंदा है पिछली बार। Fuck. मैं वो तो पूरा वहीं एक से- स्क्वाड है भाई डाकू गैंग मैं का। तो वहीं से आया हूँ अपने घर के नीचे, मैं तो वहीं से आया हूँ अपने घर के नीचे से, अभी गिर गया था। ये इसमें चढ़ जाऊँ क्या? Marked a location. Marked a location. वैसे भी तू अंदर ये चढ़ सकता है, ले भी सकता है यहाँ पर। यहाँ पे कोई थोड़ी है Marked a भैया, location. ग्लिच से देखो ना अगर दिखता हो तो। मैं तो बोलता हूँ मोहित सबसे ऊपर में चढ़िया, सबसे ऊपर में। चढ़ जाऊँ क्या? चढ़िया। वो देखा है ऊपर में छत, चढ़ा हुआ ऊपर में है, चढ़ा हुआ है, location. ऊपर में हाँ, मैं चढ़ा जानता हुआ है। हूँ। हाँ देखा ना। एक दल है यहाँ पे। Marked a location. बाप रे मेरे को क्या मार चढ़े देगा। हुए। मोइन मोइन चढ़ ही रहा था, उसको फेलता फिर वो है ना। भाई कितना इंटेंस है भाई। 3 बंदे बचे हैं ना। वो देख राइट आ गया। एक नंबर मोइन, एक नंबर डाकू डैडी। ऊपर चढ़ा, अब चढ़े ऊपर। हाँ अब ऊपर घूमते रहे, बस यहीं पर ही रहे, यहीं पर ही रहे मोइन। घूमते रहे बोल रहे या बाहर में थोड़ी है कोई? नहीं घूम नहीं अरे क्या है ना, अरे मोइन यहीं पर ही रहे, बस नॉक मत होना। मार मार मार, एक नंबर मोइन, एक नंबर वो मर जाएगा। अंदर जा अंदर जा अंदर जा, अंदर। ओ, चिकन। पानिया यार, पानिया। अरे ये बात यार रिकॉर्ड करना था, हद में बच जाएगा। अरे मोइन मस्त मारा वे। अरे मेरे को रिकॉर्ड करना था यार। अरे मजा आ गया भाई, मेरी गोली खत्म होने वाली थी भाई। नो हीलिंग भाई। भाई फ्राई जाते भाई, सच्ची में फ्राई भी पड़ जाते हैं, बहुत ही इंटेंस है भाई। टीम करके डाल देते यार, आप डाले हो क्या? टीम करके डाल दो यार, क्या है? वन एचपी क्लच मारो भाई, 1 एचपी क्लच। गंदा कैंप क्यों, गंदा है। इन लोग राइट साइड है। चाइना बहुत ही स्मोक है, चलो घुसो। अरे ये मर गए भाई तो सबसे पहले घुसता हूँ क्या? हाँ। मैं घुसा, सब मेरे ऊपर मार दिया ना, तुमको मौका मिलता है। अरे यार आराम से घुसना था ना। हाँ यार, एक किल देंगे। अब बॉट को मारा तो नहीं तो तुम लोग को मारो। एक किल। ना मैं अकेले सारे घुसा बॉट। तो तीनों मेरे को धर दिया भाई। एक और -5। बस कवर कर।
करके हैं। चलो चलो वापस चलो उसी पे भाई। भाग। ऐसे करते हो भाई। चलो चलो वापस वापस चलते हैं, घूमते रहते हैं। करो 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 करो, मेरी मांगता है। Watch out! मुत्तू का किस्मत इतना गाड़ दूं, इतना गाड़ दूं, इतना गाड़ दूं। अबे मोहित तो मेरा क्या क्या था छोटे। चढ़ा सीधा चढ़ाना स्मोक है।